दोस्तों, आप सभी ने एक बात तो ज़रूर नोटिस की होगी कि जब भी हमें सर्दी होती है उसके कुछ समय के बाद हमें खांसी भी आना शुरू हो जाता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये खांसी क्यों आ जाती है। दोस्तों, खांसी जो होती है हमारे शरीर की रक्षा प्रणाली है। जब हमारे श्वास नली में, जिसको विंड पाइप या रेस्पिरेटरी ट्रैक कहा जाता है, उसमें धूल के कण, बलगम, संक्रमण या कोई बाहरी कण चले जाता है तो उसे शरीर से बाहर निकालने के लिए ही हमारे शरीर में खांसी की प्रक्रिया होती है। खांसी होने के दोस्तों बहुत सारे कारण हैं, जिसमें से पहला है सर्दी या जुकाम, जिसे हम कॉमन कोल्ड कहते हैं, फ्लू जैसे कि इन्फ्लुएंज़ा, ब्रोंकाइट्स और न्यूमोनिया आदि। इसमें दोस्तों फ्लू एक वायरस जनित बीमारी होती है, जैसे कि मैंने एग्जाम्पल के तौर पे बताया आपको इन्फ्लुएंज़ा, जो कि श्वास नली को प्रभावित करती है, मतलब नाक, गला, फेफड़े आदि। ब्रोंकाइटिस, जिसमें फेफड़े की नलियों में सूजन हो जाती है और ज़्यादा बलगम बनता है, जिससे कि खांसी भी ज़्यादा होती है। और तीसरा था दोस्तों न्यूमोनिया, जिसमें फेफड़े की थैलियों में संक्रमण होता है, जिसमें फेफड़े की थैलियों में मवाद भर जाता है। इसमें तेज बुखार आता है। इसके अलावा खांसी आती है, जिसमें पीला हरा बलगम निकलता है और कभी कभी खांसी के साथ साथ खून भी बाहर आता है। सीने में दर्द होता है, सांस लेने में कठिनाई आती है, पसीना आता है, कमज़ोरी हो जाती है। दूसरा है दोस्तों एलर्जी, जिसकी वजह से भी हमें खांसी आती है, जिसमें कभी कभी कुछ हानि रहित चीज़ें जैसे कि धुआं, कोई बाल और या फिर परागकण या फिर कोई तेज गंध जब हमारी बॉडी में प्रवेश करती है तो हमारा शरीर जो होता है वो उसे अपना दुश्मन समझ लेता है और हमारी बॉडी की जो प्रतिरक्षा प्रणाली होती है, जिसे इम्यून सिस्टम कहा जाता है, वो एक्टिवेट हो जाता है। इस दौरान हमारी जो बॉडी होती है वो हिस्टामिन नाम का केमिकल रिलीज़ करता है, जिसकी वजह से एलर्जी के लक्षण आते हैं। एलर्जी के और भी लक्षण हैं, लेकिन जब सर्दी होती है अचानक से एलर्जी की वजह से तो छींकें आती है और बलगम जब गले में चला जाता है तो खांसी आती है। अगला कारण है धूम्रपान या फिर प्रदूषण। जब हमारे गले में कोई धुआं धूम्रपान से या फिर प्रदूषण की वजह से जो कोई रसायन जब हमारे गले में प्रवेश करता है तो उसकी वजह से भी क्या होता है कि सांस लेने में तकलीफ़ होती है और उसकी वजह से खांसी आती है। अस्थमा के मरीज़ों में भी खांसी की शिकायत रहती है, क्योंकि उस बीमारी में जो हमारी श्वसन नली होती है वो सूज जाती है और सिकुड़ जाती है और इसमें बलगम भी बनने लगते हैं और सिकुड़ जाने की वजह से हवा का आना जाना जो होता है वो ठीक से नहीं हो पाता और सीटी जैसी आवाज़ आती है और खांसी भी आती है। कई बार मसालेदार चीज़ें खाने पे या काफ़ी ज़्यादा ठंडी चीज़ें खाने पे और इसके अलावा जब एसिडिटी की शिकायत होती है तो डकार आता है और गैस जो होता है वो गले के ज़रिए मुंह से बाहर निकलता है। तो इन स्थितियों में भी खांसी आने की संभावनाएं होती है। सर्दी के दौरान हमारा जो नाक होता है और साइनस यानी कि नाक के आसपास का जो हिस्सा होता है वहाँ पे बलगम बनना शुरू हो जाते हैं और काफ़ी सारा तो बाहर निकल जाता है नाक से या फिर गले में कफ के ज़रिए से, पर काफ़ी सारा जो होता है वो हमारी जो श्वास नली है उसके ज़रिए नीचे गले के अंदर टपकना शुरू हो जाता है। जब हमें सर्दी ज़ुकाम होती है या फिर एलर्जी होती है तो सबसे ज़्यादा बलगम बनते हैं।
और इसी के लक्षण स्वरूप हमें काफ़ी दिनों तक खांसी रहती है, जिसमें गले में खराश होती है, बार बार खांसी आती है, ख़ास तौर पे रात को लेटते समय आती है, गले में कुछ अटका हुआ महसूस होता है और बार बार गला साफ करने की ज़रूरत पड़ती है। इस दौरान गुनगुना पानी पिएं, इससे गला साफ रखने में सहायता मिलती है। भाप लें, इससे बलगम ज़्यादा साफ होता है। धूल, धुआं और ठंडी हवाओं से बचें। डॉक्टर के पास जाएं, दवाई लें। इसके अलावा शहद और अदरक थोड़ी मात्रा में लेने पे भी गले को आराम मिलता है। इस दौरान मुंह में लौंग भी दबा के रखा जाता है। दरअसल लौंग में यूजेनाल नाम का एक प्राकृतिक तेल होता है जो कि गले के दर्द और जलन को कम करता है और बलगम को ढीला करता है, जिसकी वजह से खांसी से काफ़ी ज़्यादा राहत मिलती है। और अगर आप अभी भी डॉक्टर तक नहीं गए और खांसी अगर 8 हफ्ते से ज़्यादा हुई और इसके अलावा सीने में दर्द, सांस का फूलना हुआ या खांसी के दौरान खून आए तो डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपके कोई सुझाव हो कि हमें इस टॉपिक पे वीडियो बनानी चाहिए या किसी और चीज़ पे, जो आपके सुझाव नीचे कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। और मैं मिलता हूँ ऐसी एक नए एजुकेशनल और लर्निंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों, नमस्कार।